हेलो दोस्तों, मैं आपका अपना फार्मासिस्ट चैनल में स्वागत करता हूं। मेरा नाम नवीन सक्सेना है और मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं मोंटेर एलसी टैबलेट के बारे में। मोंटेर एलसी टैबलेट सर्दी, खांसी, अस्थमा और सांस संबंधी रोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी दवाई है जो सभी जगह पे, सभी केमिस्ट पे आसानी से उपलब्ध रहती है। मैं आपको मोंटेर एलसी के बारे में विस्तार से बताऊंगा। मोंटेर एलसी टैबलेट को सिप्ला द्वारा इंडिया में बनाया जाता है। ये 15 गोली की पैकिंग में आती है। ये देख लीजिए, इसकी 15 गोली है ये, और इसका प्राइस 15 गोली का 305 रुपये है। बहुत ही अच्छी टैबलेट है, बहुत ही इफेक्टिव टैबलेट है और डॉक्टर द्वारा बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। जनरली मोंटेर एलसी टैबलेट को सर्दी, खांसी, नज़ला, आँखों से पानी आना, बहुत ज़्यादा छींके आना या एस्थमा में, एस्थमा जिन लोग को होता है, दम होता है, उनको दम लगता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, सर्दी होती है, आँखों से पानी आता है और सीटी की आवाज़ आती है सांस लेने में, ऐसे लोगों के लिए मोंटेर एलसी एक बहुत ही बढ़िया टैबलेट है। मोंटेर एलसी टैबलेट को जनरली डॉक्टर दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। आपको मोंटेर एलसी टैबलेट को रात को सोते समय लेना चाहिए, क्योंकि क्या होता है, इससे थोड़ी सी नींद आती है और थोड़ी सी चक्कर जैसा हो सकता है। इसके लिए आपको हमेशा मोंटेर एलसी टैबलेट को रात को सोते समय ही लेना चाहिए। मोंटेर एलसी टैबलेट में 2 दवाइयों का कॉम्बिनेशन होता है, मोंटेलुकास सोडियम एंड लीवोसेट्रोजिन। लीवोसेट्रोजिन एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है जो एलर्जी की वजह से होने वाली सर्दी खांसी को दूर करती है। आंखों से पानी गिरता है, नाक से पानी गिरता है, सर्दी रहती है, अस्थमा है, पुराने से पुराना नज़ला है, तो उसको ठीक करने में बहुत मदद करती है दोस्तों। और साथ में मोंटेलुकास एक ऐसी दवाई है जो हमारी श्वसन प्रणाली में जो सूजन होती है, जो सांस लेने की जो नलियां हैं उसमें जो सूजन होती है उसको कम करती है और हमारे सांस लेने की प्रक्रिया को आसान बनाती है। इस तरह से मोंटेर एलसी टैबलेट में मोंटेलुकास और लीवोसेट्रोजिन मिलके एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बनाते हैं और हमको सभी प्रकार की खांसी, सर्दी और एस्थमा में बहुत आराम दिलाते हैं। वैसे तो मोंटेर एलसी एक बहुत ही सेफ मेडिसिन है दोस्तों, लेकिन फिर भी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट जैसे कि पेट में दर्द होना, उल्टी ऐसा लगना या मुंह का बहुत ड्राई हो जाना, बहुत ज़्यादा प्यास लगना और काफ़ी नींद आना, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट मोंटेर एलसी टैबलेट के साथ हो सकते हैं। इसके लिए आपको इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है तो आपको ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और साथ में खूब सारा पानी पीते रहना चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको मोंटेर एलसी के बारे में ये जानकारी अच्छी लगी होगी, और अगर आप बताए तरीके से मोंटेर एलसी टैबलेट का उपयोग करेंगे तो आपकी सर्दी, खांसी, पुराने से पुराना नज़ला और एस्थमा की प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।